हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ कि कॉल आने पर वीडियो रिंगटोन कैसे बजता है। उसके लिए आपको मेरे चैनल को सबसे पहले एक लाइक और सब्सक्राइब कर दें और ऑल पे क्लिक कर दें और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। चलता हूँ मैं आज के अपने टारगेट की तरफ। आपको उसके लिए ऐप्स का ज़रूरत पड़ेगा। उस ऐप्स का नाम है VYNG। प्ले स्टोर में जाने के बाद सर्च बार में सर्च करना है VYNG वीडियो रिंगटोन। देखिए यहाँ पे आ गया है VYNG दो फर्स्ट नंबर में। देखिए आ गया है, इस पे ही क्लिक करना है। ये देखिए 2 नंबर में यहाँ पे आ गया ये ऐप्स। इस ऐप्स को आपको इंस्टॉल करना, मैंने पहले से इंस्टॉल कर लिया हूँ। आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद जिस पे आप रिंगटोन सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इस पे रिंगटोन कर सेट कर लिया। इस पे पहले से ही रिंगटोन सेट हो गया है। इससे दोबारा रिंगटोन सेट कर सकते हैं। इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद ये रिंगटोन एडिट हो जाएगा। इस पे फिर से रिंगटोन लगा सकते हैं। मैंने देखिए मैं डाउनलोडिंग पे क्लिक करेंगे। ये रिंगटोन लगाना चाहेंगे, यहाँ चूज करेंगे। यहाँ ये ऑप्शन पे चूज करेंगे। यहाँ पे चूज करना, जहाँ से चूज करना मेरे को ये देखिए सेट हो गया रिंगटोन। धन्यवाद।